गुड आफ्टरनून गाइस। दोपहर के 1 बज रहे, डे 3 इन गोवा। एकदम आराम से उठे आज, कुछ वैसे प्लान नहीं है। द प्लान इज़ टू गो टू कंडोलिम बीच। वहाँ पे वाटर स्पोर्ट्स एंजॉय करेंगे। थोड़ा जल्दी आएंगे आज बिकॉज कल रात को बहुत लेट हो गया, तो आज आराम से उठे। कल सुबह जल्दी निकलना है बिकॉज वी गोना डू दूध सागर ऑन द वे, जो कल नहीं हो पाया अनफॉर्चुनेटली। तो सी यू ऑन द बीच। It was at this moment he knew. He fucked up.
have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. But you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. Thank you, thank you.